राम राम भाई सारे भाई ना स्वागत आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग भाई? खूब सभी राम राम भाई सर भाई ना भाई आज जो अपने लैंड में 17 नंबर टायर डाला देखेंगे। ये 17 नंबर टायर पड़े, इनकी प्लेट जो बीच वाली देखते हैं ओलैंड वाली, इनके नाकों में आज या नहीं आओगी। और भाई कुछ काम दिखा नहीं, ये टायर दिखे मुझे टायर डाल रहा ट्रैक्टर में, क्योंकि थोड़ा तबीयत डाउन थी सुबह तक। दवाई दुई लेकर फिट हो ली, रोटी पानी खा लिया। 2-4 भाई आए थे, उन्हें थोड़ा हाई इंटरव्यू देना था तो उनकी वीडियो थोड़ी शूट करवाई, तो आज सारा टाइम निकल गया। तो पंखे नीचे लगाकर ट्रैक्टर ने 17 नंबर का टायर जो है डाल देंगे, 16 नंबर निकाल देंगे, थोड़ा अपग्रेड हो जाएगा। फिर 17 में तो कुछ और अपग्रेड करेंगे, ऐसे ही करते रहेंगे। थोड़ी देर रुको और वीडियो एंजॉय करो और हम काम पर लग जाते हैं। निकालना भाई ट्रैक्टर को बाहर पहले। अब इसको ओलैंड ने इस साइड ले आऊंगा, जो डेर हटा दे साइड तक कुछ क्या कौन याद कर रहा। आराम था प्यार ले जा, प्यार था। चल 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 कुछ नहीं दिया सीखने भाई छोरा टाइम लग गया छोरा ना सीखने। लो भाई अब एक बार नट बोल्ट खोल लेते हैं और फोन लगा दूं, क्योंकि हम 3 जने हैं, ज्यादा जने हैं नहीं, और ना कोई वीडियो बनाने वाला। स्टैंड पर लगा दूं फोन, ना टाइम लैप लगाना पड़ेगा भाई। लो भाई निकाल लिया टायर, और अब इसकी जो बीच वाली प्लेट है ये निकाल के अपने 17 नंबर टायर है इनमें डालनी, क्योंकि इनमें तो है जॉन डीयर की प्लेट और लगानी ओलैंड की प्लेट है। बस सही से घुमा ले, फिर तो मशीन कर देगी बाकी। ओलैंड की टूब मेरे वीरो। साइड बिजनेस है ये, अधिकार लगा इसमें का। रुको रुको, मैं आगे बढ़ने से पहले तुम्हें बताता हूँ, और तुम जीत सकते न्यू ब्रांड मर्सिडीज और लिमोजीन। टेंशन मत लो, कोई गेमलिंग ऐप नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ मोस्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म बिनोमो के बारे में। यहाँ पे तुम सबके लाइव कॉन्टेस्ट रोगो फॉर्चून चल रहा है, और इसमें तुम जीत सकते हो ब्रांड न्यू मर्सिडीज और भी बहुत सारे प्राइज। आपको करना क्या है, मेरी तरह रजिस्टर करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। रजिस्टर करते ही तुम्हें डेमो अकाउंट में 10 लाख मिलेंगे, जिसे तुम बिना पैसे लगाए ट्रेडिंग करना सीख सकते हो। मेरी तरह डेमो अकाउंट से रियल अकाउंट में स्विच कर लेना। जैसे अब देखो मैं डेमो अकाउंट से रियल अकाउंट में स्विच कर रहा हूँ। यहाँ पे तुम्हें ग्राफ मिलेगा, तुम्हें प्रेडिक्ट करना है ग्राफ ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। जैसे मैंने भी जरा ट्रेड लगाया, मेरे को लगता है ग्राफ ऊपर जाएगा। चलो 5 सेकंड का वेट करते हैं। ओ यस, मेरा प्रेडिक्शन सही निकला। कुछ ही देर में मैंने 1000 को 1900 बदल लिया। और तुम लोग सोच रहे हो इसके विड्रॉल कैसे करना है। यहाँ पे विड्रॉल करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे बैंक, यूपीआई, पेटीएम। तुम लोग एक ही क्लिक में कैसे पैसे विड्रॉल कर सकते हो। तुम लोग मेरा प्रोमो कोड यूज करना मत भूलना ट्रैक्टर, जिससे तुम लोगों को मिलेगा डबल। अगर आप फर्स्ट डिपॉजिट पर 1000 रुपए डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा तुरंत 2000 रुपए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पहले से ही बिनोमो से जुड़े हुए हैं और बहुत सारे पैसे भी कमा रहे हैं। यहाँ आपके लिए मेरे साथ रोगो फॉर्चून में भाग लेने का मौका है। ऊपर ला ले आसू ये रह गया बस, लेकर गया भाई सारे खड़ा कर ले बड़ा टायर सारे लेकर गए। प्लेट लिख रही थी दिल को ले, काट ले प्लेट, काट ले काट ले। नहीं
उल्टी ला देने जोर दिया नट काट लो पाला बरी ने खेतर का नट लिगड़ा चोट मार का उसकी दो लिगड़ी राम थे कन्ने पन्ने ले जा हाँ सुन तो अंदर उसकी ला पड़े ठीक इसमें थोड़ा क्यों कर देंगे हाँ थोड़ा अंदर है ठीक है क्या करें बंदार को ये बात नहीं डाल पर रात में और लगा ले ये यार कर ले अरे आ गया तो ये वो देख एक कॉपी नीचे पड़ी थी कितनी भाई रात उसका लो भाई भाई टायर लगा लेगा भाई इसने किसका क्यों ये चौड़ा है इसका अच्छा चौड़ाई इसकी ज्यादा है उसकी फटाखट काम चले रहा देख तीन गाड़ी आ रही टायर में तीन गाड़ी थोड़ा क्या ना कितना फर्क है तो ऊंचा वो हो गया ये हो गया वो ऊंचा इस फिलहाल बाकी को लेवल पाने तो फिर देखेंगे इन्हें ठलेस पर तो सारे पिछले जो नहीं आगे तो राड हटा दी नू कौन पटन देते पकड़ ले दादा ये सारे खुल गए आए चिंटू को दो नहीं तारा काट लगा ये बाकी पकड़ लगा काट ले नू मत करो यार गिर ज्ञान आयो उठन का भी नहीं धोनी घुमा ले तड़े तक घुमा यार बाद देखेंगे ना का जा ये देखो यहाँ पर तो बहुत तगड़ा सीन हो रहा है भाई पानी अगले खेत में पानी मजा आ जाता भाई जब कल आ जाते तो माँ कने भी नहीं मैंने कल भाई किचड़ ज्यादा है खेत में और ट्रैक्टर को आया कि मन लेगा चाल मैं चल लूंगा मालिक ले गए चलो सुबह करते थे भाई ऐसे मेरे को तो नहीं सुबह भाई साउंड नहीं इतनी अच्छी आवाज थी मतलब कुछ भी किसी भी चीज की आवाज निकालते थे ऐसी ऐसी आवाज निकालने वाले ये यार तेरी ट्रैक्टर बंद हो गया ले लो भाई कल क्या पता कल कहाँ बजाना पड़ जाए देखी जाओगी कपड़े गंदे होंगे सारे ट्रैक्टर गंदा हो देखी जाओ चलने जो चले पड़ा भाई 4x2 जाओ 4x2 ये भोरे भोर जाओगा बने भोरे भोरे लेके जाऊंगा पर भूड चकरी नोड़े भोड़े घेर मैं तुम्हारा टेंशन ना ले बताऊं और लैंड आयो लड़के अब जो नहीं फिर खेत ने मुंडा मार दूंगा सारे ने चलो चलते हैं देखी जाओ जो होगा भलाई के लिए होगा आगे को ले आऊंगा थोड़ी आगे जाओ बैक ले आगे जाओ
पूरी चक्री कटवा दी। देखो वो लैंड के ऊपर सारे नवीन वगैरह लाई रखो ना, ट्रैक्टर है ये सारा मिट्टी में धस लिया। हाँ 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 हाँ। लो भाई ट्रैक पे जा लिया और रोवाड़े ट्रैक पे। देखो पूरा वेट है ट्रैक्टर का पेट लग के चल रहा। ट्रैक्टर का क्या हाल हो रहा है? चिंटू में चलने जा रहा, पीछे तो पीछे शीशा शीशा रह रहा और सारा दस रहा, शीशा शीशा रह रहा और सारा दस रहा। हाथ अपने कामयाब, हाथ प्रेशर चल लेगा। लो भाई पेट तो भाई जा रहा। सीसी कर गया। भाई पता नहीं के मन मारी इसके बेरन के मन मारी भाई, आंधे सारे को कटिया तैयार का घेर दिया भाई। 17 के टायर घालते पता नहीं के पावर रोहित में आई भाई, के पावर ट्रैक्टर में आई। क्यों क्या हाल बना दिया भाई वन ट्रैक्टर का? मेरे घर के भी हाल बनाओगे मेरा। पिच अच्छा लो भाई ट्रैक्टर चढ़ा दिया सांस। क्या यार इतना ही ट्रैक्टर में वजन, इतना ही 11 में वजन हो रहा है। यो देख क्यों रहा, जूते भी चप्पल भी। ऊपर बैठे बैठे ना सीन भी हो लिया। यो क्या करवा जा था मेरा यो नीचे तो भाई चक्री दी करी चकरी चकरी नहीं यू है के रे सारे खेत की स्थिति करती है। कौन कंप्यूटर को दबा था, कौन कंप्यूटर को दबा था इसमें कौन ट्रैक्टर ना तो होता का। ले भाई प्यूमा ले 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 क्या हो रहा प्यूमा का गोबर मरे गोबर को इसमें 11 में चल रहे। देखो भाई क्या हाल हो रहा। ये भाई चलते हैं फिलहाल क्योंकि मेरे पापा का आने का टाइम हो रहा है खेत में और अंधे भाई लड़ाई होगी इनको होगा। लड़ाई क्या होगी भाई, सुना होगा। मैं तो क्या कहूँगा, मेरे तो सुना होगा कितना करे के खेत का और के तेरे मन में आई क्यों खेत किसी किसी कर देते सारे की। तो बुलडोजर है तेरा क्या कहना, पूरा देख के हाल कर दिया। सर लत्या कर सकल का जूते भी सर्विस स्टेशन में धो जाएंगे।
पावर से क्या है ट्रैक्टर में कुछ? पावर तो थी टोचन किंग के टायर है यार ये पहले से पावर का काम करवा रहा टोचन किंग के टायर का ले पैर खेत पलट दिया सारा इसने भाई पूरा कट गया है ट्रैक्टर ऊपर नहीं हो गया था ऊपर पे ऊपर आ गया था यो नीचे चला गया था इस खड्डे में आ गया ना वो देख कितना झील बना रहे उड़ा की करता मेरे वीरो अप मुंडा मुंडे ने कद्दू करते मैं चलू भाई सर्विस स्टेशन पे लेगा अब भाई इसको वाशिंग करवा कर पकड़े कर तू पता नहीं लगना चलता मना करे वो काम राजकीय माई जुते हैं कोण्या पाठते लोकल कोण्या मजा ले रहा तू तो पैट दरांगड़िया ना तेरा के बेरा क्या हुआ आराम से उतार कोई दिक्कत नहीं है फिलहाल भाई आप ट्रैक्टर की हालत देख सकते हो कितनी बुरी हो चुकी है नीचे से लेके ऊपर तक और थोड़ी देर बाद इसको एंडरसन बॉय बना के फिर मिलते हैं लाइट में पानी ना चल जाओ थोड़ी दूर सीधा मारिए लाइट में पानी ना चल जाओ दूर तो मारिए घनी महंगी लाइट है वाइपर के साथ मैच उतार रहा भाई ऊपर से देखो क्या हो रहा 5-10 मिनट में कर दिया काम फोटो के ऊपर भी है फोटो के ऊपर भी वाइपर कौन चलता है फोटो बिल्कुल अच्छे तरीके से इस तक पाथ तो उतर गया था यार देखो भी मिट्टी रही ओए ले एक बार सीट में मिट्टी पड़ रही भाई सारा धो लिया डाक में मिट्टी बांट ली सीढ़ियों खराब कर लिया घना नुकसान कर लिया और भी मिट्टी सारे में रहेगी भाई गलत बांट दिया किचड़ में तो घना गलत पहुंच गए जी घर पर वो लांडी भूंडी रेल बना रहा कि भाई मजा आ रहा ट्रैक्टर फोर लेगा ना और का सब टेढ़ा में ढंग चलता लड़का क्योंकि अभी इससे हम काम नहीं करवाया नहीं ओरिजिनल है भूंडी रेल बनाया एक टोचन किंग पे इतना मजा आ रहा है किसका मान जमाना तू लो भाई बढ़िया धुआ भी लिया ये देखो 4 घंटे ट्रैक्टर लगे धुआने में ये देखो अगले कोई गलती नहीं है ना हमारी गलती हमने हम 2-3 जने हमने लग देख लिया 2-3 जने अगले भी थे
बार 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 देख ले अब दोबारा घर बताना पड़ा भाई दिन में इतनी गारा लग रही देख लो मजा आया भाई मजा आ रहा है मजा आ रहा है अरे तुम ट्रैक्टर में जितनी रेस दो उतना कम लग गया है और का स्टेयरिंग नहीं डोलता